हम समस्त गुरुजन और देश देश से आए हुए राजा और राजकुमारों का स्वागत करते हैं। हमारे निमंत्रण का मान रखकर आप सब मिथिला पधारे हैं। आप सबको हमारा अभिवंदन। महाराज, अब राजकुमारी सीता को सभा में बुलाना चाहिए। शरणागत मागत पाई प्रभु तस्वीर सुविनाशन बीस भुजा कृत दूरी महामाय पूरी रुजा रहे नीचर बिंद पतंग रहे सर्पावय तेज प्रचंड रहे भाई मंडल मंडन चाल करम धृत सहायक चाप निशंग बरम मधु महामंकार जनितम पंच दिवाकर तेज हनि जात की रात निपात किए ब्रह्मलोक भोग सरे नहीं अतिनाथ अनाथ निपाही हरे विषया बल पावर भूमि परे लोग लोग है बहुत निरादर के बल है बहुत सिंधुगा परे नरते पद पंकज प्रेम न जे कर जिनके प्रिय संत अनंत सदा तिनके नए राग न लोग न मानवता तिनके समवय भाव बताते दे तब सेवक भूत मता मुनि त्यागत जोग भरोसा सदा करी प्रेम निरंतर नेम लिए पद पंकज सेवत शुद्ध ही सम्मान निरादर आदर ही सब संत सुखी विचरंति मही मुनि मानस पंकज पिंक बजे रघुवीर महारंधीर अजय तो नाम जपामि नमामि हरि और उपहागत मान हरि शील कृपा परमाय तदम प्रमा जिनके पद पंकज प्रीति नहीं अवलंब भवंत कथा जिनके प्रिय संत अनंत सदा तिनके नए राग न लोग न मानवता तिनके समवय भाव बताते दे तब सेवक भूत मता मुनि त्यागत जोग भरोसा सदा करी प्रेम निरंतर नेम लिए पद पंकज सेवत शुद्ध ही सम्मान निरादर आदर ही सब संत सुखी विचरंति मही मुनि मानस पंकज पिंक बजे रघुवीर महारंधीर अजय तो नाम जपामि नमामि हरि और उपहागत मान हरि शील कृपा परमाय तदम प्रणमामि निरंतर श्री रमण